क्या आप भी सोते हुए खराटे लेते हो? तो ये वीडियो आपके लिए। देखो, नॉर्मली हवा हमारे नाक या मुंह से होते हुए विंड पाइप तक जाती है और विंड पाइप से गुजरते हुए हमारी छाती तक जाती है। जब हम जाग रहे होते हैं, कोई काम कर रहे होते हैं, हमारा जिस्म हरकत कर रहा होता है, खून गर्दिश कर रहा होता है और जैसे ही हम सोते हैं हमारे जिस्म के सारे मसल रिलैक्स हो जाते हैं। इवन के जो नाक की नालियां होती है वो भी रिलैक्स हो जाती है। जैसे ही हवा अंदर जाती है वो विंड पाइप से गुजरती है, विंड पाइप की नाली सिकुड़ जाती है क्योंकि वो रिलैक्स होती है। हवा को आगे प्रेशर बनाने में मुश्किल होती है छाती तक जाने के लिए और वो एक आवाज पैदा करती है जो हम खराटे लेते हैं और हमारे साथ वाले सोए हुए बंदे आवाजार हो जाते हैं हमारी खराटों से। अगर आप भी खराटे लेके दूसरों को आवाजार करते हो तो ये कमेंट जरूर करें।